जयपुर एयरपोर्ट पर बुधवार सुबह स्पाइस जेट कंपनी के एक विमान की इमरजेंसी लैंडिंग हुई। दुबई जयपुर के बीच इस उड़ान SG-58 के दौरान तकनीकी खामी के चलते एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। लैंडिंग के दौरान विमान के टायर फटने की जानकारी भी मिली है। इस दौरान विमान में 189 यात्री सवार थे। इन सभी यात्रियों को लैंडिंग के बाद सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया था। इमरजेंसी लैंडिंग के पीछे तकनीकी खामी बताई जा रही है। फिलहाल जयपुर एयरपोर्ट पर विमान की सुरक्षा जांच की जा रही है। इस लैंडिंग के बाद यात्री एयरपोर्ट पर तो सुरक्षित पहुंच गए, लेकिन उनके सामान में देरी से यात्री खासे परेशान नजर आए।